इतनी बड़ी बाढ़ आती क्यों है? पंजाब की बाढ़ सिर्फ एक प्राकृतिक आपदा नहीं है, बल्कि इंसानी लापरवाही और बदलते मौसम का मिला जुला नतीजा है। इसका सबसे पहला कारण है भारी बारिश। मानसून में जब लगातार और सामान्य से ज्यादा बारिश होती है तो नदियां और नाले उफान भरने लगते हैं। दूसरा कारण है नदियों का उफान। सतलुज और रावी जैसी नदी हिमाचल और जम्मू कश्मीर से होकर पंजाब में आती है। वहाँ बारिश ज्यादा हुई तो इन नदियों का पानी सीधे पंजाब में तबाही मचाता है। तीसरा कारण है डैम से पानी छोड़ देना। भाखड़ा, नांगल डैम और अन्य बैराज जब पानी से भर